अस्सलाम वालेकुम बच्चों, कैसे हैं आप सब? ठीक है। ओके, सो लास्ट क्लास में हमने क्या डिस्कस करा था? हमने अपना चैप्टर कंप्लीट किया था और जिसमें हमने ये सब डिस्कस करा था कि एनिमल्स किस वजह से इंडेंजर हैं, ठीक है, और कौन कौन से रीजंस होते हैं जो उन्हें इंडेंजर बना देते हैं, ठीक है। और फिर मैंने आपसे कहा था कि मैं आपको इसकी वीडियो दिखाऊंगा, तो चले आज हम उसकी वीडियो देख लेते हैं, ठीक है, ताकि हमारे पास और ज़्यादा नॉलेज आ जाए इस चीज़ से रिलेटेड। ओके, तो हम स्टार्ट करते हैं। Hi kids! Today we will learn how we are interfering with the natural habitats that is disturbing animal life. So let's start. First of all, we will learn what are extinct species. ओके, तो सबसे पहले हम क्या पढ़ेंगे? Those एक्सटेंट स्पीशीज species क्या of होते हैं, ठीक है। organisms are called extinct when there are no more individuals of that species left in the world or that species is died out. ठीक है, तो एक्सटेंट स्पीशीज कौन से होते हैं? एक्सटेंट उन ऑर्गेनिजम्स को कहा जाता है कि जिनके अभी कोई भी स्पीशी इस दुनिया में मौजूद नहीं है, वो खत्म हो गई है दुनिया से, ठीक है। उसमें हमारे पास क्या है? डायनासोर, सबसे मेन एग्जांपल जो आती है वो क्या है? डायनासोर, ठीक है। वो हमारे पास नहीं पाए जाते अभी, ठीक है। इसी तरह से ये एक काइंड का फ्रॉक है, ये भी हमारे पास नहीं पाए जाते अभी। तो ये सब क्या है? एक्सटेंट हो चुके हैं, दुनिया से खत्म हो चुके हैं। Millions of species that ever lived on Earth have gone extinct by now. That is, our Earth is deprived of so many beautiful species. Now let's look at a few examples. Dodo bird of Mauritius, passenger pigeon of North America, Greek auk of North Atlantic. ओके, तो हमारे पास इस वक्त कौन कौन से एक्सटेंट स्पीशीज है जो अभी नहीं पाए जाते, ठीक है। डोडो बर्ड हमारे पास नहीं पाया जाता अभी, पैसेंजर पिजन हमारे पास नहीं पाया जाता, ग्रीक ऑक हमारे पास नहीं पाए जाते अभी, ठीक है। तो ये एनिमल्स क्या हैं? ये एक्सटेंट हो चुके हैं हमारे पास से। By G. white dolphin of China, Seller's sea cow, West African black rhinoceros. इसके अलावा हमारे पास क्या है? बैजी वाइट डॉल्फिन, ये जो चाइना में पाई जाती थी, ये अब नहीं है, ठीक है, ये एक्सटेंट हो चुकी है। सेलर सीकाउ, ये भी हमारे पास नहीं है, ठीक है। इस तरह से वेस्ट अफ्रीका में ब्लैक राइनोसोर्स पाए जाते थे, वो भी अब हमारे पास नहीं पाए जाते, एक्सटेंट हो चुके हैं। These are only to name a few, but we have lost a million of species by now, इसके अलावा भी and हमारे that's पास a बहुत big सारे ऐसे loss. स्पीशीज है जो कि अब नहीं पाए जाते, ठीक है। Tootway has thousands of animated videos on math, English, and science to clear the core basics of these subjects. Now let's see what are endangered species. अब हम क्या देखेंगे? Species of इंडेंजर स्पीशीज, कौन organisms से that are स्पीशीज को हम likely to become इंडेंजर कहते हैं, extinct ठीक है। very soon are called endangered species. सो वो स्पीशीज और ऑर्गेनिजम्स जो कि जिनकी तादाद अभी बहुत ज़्यादा कम है, ठीक है, और जिनके लिए ये खतरा है कि वो आगे जाकर बहुत जल्दी ख़त्म हो जाएंगे, ठीक है। उनकी जो पॉपुलेशन है वो सब ख़त्म हो जाएंगे, ठीक है। उन एनिमल्स को हम क्या कहते हैं? इंडेंजर स्पीशीज, ठीक है। These are the species we can save from extinction. Example, tiger. According to studies, about 3,200 tigers only are left in the world. And if their population continued to decline, they will be soon extinct. ठीक है बच्चों, तो अभी तक की जो स्टडी की गई है उसमें क्या कहा गया है कि दुनिया में टोटल कितने टाइगर्स हैं? 3,000, यानी कि 3,200 टाइगर्स पाए जाते हैं, ठीक है। और अगर इनकी आबादी इसी तरह से कम होती रही तो एक वक्त आएगा कि ये टाइगर्स खत्म हो जाएंगे दुनिया से, ठीक है। टाइगर का वजूद बाकी नहीं रहेगा, तो ये क्या है? इंडेंजर स्पीशी है। Polar bears. Polar bears live in Arctic regions and their population is declining at an alarming rate. ठीक है, पोलर बेयर ये भी Pacific इंडेंजर स्पीशी है। walrus, Magellanic इस तरह penguin, ये आपके पास कुछ एग्जांपल्स हैं leatherback turtle, इंडेंजर स्पीशीज की। bluefin tuna,
mountain gorilla, Javan rhinoceros, giant panda, monarch butterfly, and many more. These are ठीक है, तो just ये a सब आपके few पास to क्या be थे? named. ये सब आपके We need पास to save them or इंडेंजर they will स्पीशीज है, ये soon आगे be जाके extinct. खत्म हो सकते हैं। ठीक है, Kids, the most sad part is that the main reason behind endangerment and extinction of species is humans. ओके। सो जो हमारे पास मेन रीज़न है कि ये क्यों एक्सटेंड हो रहे हैं और किस वजह से ये इंडेंजर है, ठीक है, तो उसमें जो जो इन्वॉल्व है वो कौन है? ह्यूमन है, ठीक है, यानी कि इंसान का हाथ है इसके पीछे। इंसान की ही वजह से क्या हो रहा है कि ये जो एनिमल्स हैं, स्पीशीज है, ये सब क्या हो रहे हैं? इंडेंजर हो चुके हैं, ठीक है। किसकी वजह से? ह्यूमंस की वजह से। सो हु इज रिस्पॉन्सिबल फॉर द इंडेंजरमेंट ऑफ द एनिमल्स, ठीक है, सो ह्यूमंस आर रिस्पॉन्सिबल। That is we and our development activities. We are exploiting animals for our needs, like killing animals for food. सबसे पहले हमारे पास क्या है? हम इंसान क्यों किस तरह से उसे ख़त्म कर रहे हैं? इंसान उन्हें हंट करते हैं, ठीक है, उसका शिकार करते हैं, ठीक है। वो क्या है, जब उनका शिकार होगा कंटिन्यू तो वो क्या होगा, आखिर उनकी, अब एक चीज़ को आप बार बार मारेंगे, उनकी चीज़ों, एक चीज़ है आपके पास, आप उसे कंटिन्यूसली खाए जा रहे हो, तो एक वक्त क्या आता है, ख़त्म हो जाती है। इसी तरह जब उनका शिकार कंटिन्यूसली हो रहा है, ठीक है, तो क्या होगा, एक वक्त आएगा वो ख़त्म हो जाएगा, ठीक है। तो इंसान क्या कर रहे हैं? एनिमल्स को मार रहे हैं, उनको क्यों मार रहे हैं? अपने फूड के लिए, ठीक है। इस वजह से क्या है, उनकी आबादी कम हो गई है। We are destroying their natural habitat for our development. इसके अलावा हम क्या कर रहे हैं? उनका जो नेचुरल हैबिटेट है, यानी कि जो कुदरत ने उनके रहने की जगह बनाई है, हम क्या कर रहे हैं? हम उसे भी ख़त्म कर रहे हैं, ठीक है। हम कि उसे ख़त्म कर रहे हैं अपनी डेवलपमेंट्स के लिए। हम वहाँ पर बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स बनाना चाहते हैं, हम वहाँ पर फैक्ट्रीज बनाना चाहते हैं, ठीक है। तो हम क्या कर रहे हैं? हम दूसरे चीज़ों के लिए लकड़ियों का इस्तेमाल कर रहे हैं, ठीक है। तो हम क्या कर रहे हैं? अपनी डेवलपमेंट्स के लिए इनके हैबिटेट्स को नुकसान पहुंचा रहे हैं, ठीक है। Clearing of forests, cutting of trees, all for wood, vegetation, and construction. अब क्या हो रहा है हमारे पास? हम दरख्तों को काट रहे हैं, जंगलात का सफाया कर रहे हैं, ठीक है। क्यों कर रहे हैं? ताकि हम वहां पर खेतों को उगा सकें, वेजिटेशन कर सकें। अब खेतों को अगर हम उगाएंगे तो अब खेतों में तो टाइगर रहेगा नहीं, ठीक है, या पांडा खेतों में तो रहेगा नहीं। या इसके अलावा हम क्यों फॉरेस्ट को खत्म कर रहे हैं? ताकि हम वहां पर कंस्ट्रक्शन कर सकें, ठीक है। सो ये क्या है? ये सबसे ज्यादा नेचुरल हैबिटेट को नुकसान पहुंचा रहे हैं, जिसकी वजह से एनिमल्स इंडेंजर हो गए हैं। Is a great intervention in the natural habitats. It is all destroying the natural habitats of animals, because of which animals are dying out. Urbanization, that is the growth of modern industrialized cities. All require green farmland, grasslands, forests to be cleared out to make buildings and cities. नेक्स्ट हमारे पास क्या है? अर्बनाइजेशन। ये क्या होता है? इसमें हम क्या करें? हम मॉडर्न दौर में आ चुके हैं, ठीक है। हम इसमें इंडस्ट्रीज बना रहे हैं, शहर को आगे की तरफ बढ़ा रहे हैं, ठीक है। सो इन जगहों के लिए क्या होते हैं? इन जगहों के लिए ग्रीन फार्म लैंड चाहिए होते हैं, ठीक है, फॉरेस्ट की तरह जगह चाहिए होते हैं। तो हम क्या कर रहे हैं? हम उन फॉरेस्ट को ख़त्म कर रहे हैं ताकि हम वहाँ पर इंडस्ट्रीज को खड़ा कर सकें, बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स बना सकें, जिसकी वजह से क्या हो रहा है कि फॉरेस्ट खत्म हो रहे हैं हमारे पास से। And all this eventually leads to the loss of natural habitats. Ever increasing human population is leading to the increasing requirement of land, and land requirement is met by clearing out forests and grasslands, and that too leads to habitat destruction. अब क्या हो रहा है? नेक्स्ट रीजन क्या है हमारे पास? इंक्रीज ह्यूमन पॉपुलेशन, ठीक है। जैसे जैसे आबादी बढ़ रही है इंसानों की, ठीक है, इस तरह क्या हो रही है? इंसानों की रिक्वायरमेंट्स क्या हो रही हैं? वो भी बढ़ रही हैं, ठीक है। अब ये जो इंसानों की नीड्स बढ़ रही हैं, इसकी वजह से वो क्या कर रहे हैं? उनको रहने के लिए भी जगह चाहिए, ठीक है। तो वो रहने के लिए जो जगह होनी चाहिए वो कहाँ रहेंगे? वो क्या कर रहे हैं? इसी वजह से वो फॉरेस्ट को खत्म कर देते हैं, ठीक है। इस वजह से क्या होता है? जो एनिमल्स है उनका हैबिटेट
डिस्ट्रॉय हो जाते हैं, उसकी डिस्ट्रक्शन हो जाती है, ठीक है। सो ये भी एक रीज़न है कि ह्यूमन की पॉपुलेशन का बढ़ना भी जानवरों के लिए नुकसानदेह हो गया है। Destruction. We learned urbanization and increasing population are leading to the loss of habitats. Another reason is pollution. Pollution is the presence of unwanted substances in our environment. नेक्स्ट रीजन क्या है? पोल्यूशन, ठीक है। पोल्यूशन क्या है? हमारी इन्वायरमेंट में अनवांटेड चीज़ों का आ जाना, वो चीज़ें जो हमें नहीं चाहिए, ठीक है, जो हमारे लिए खतरनाक है, वो चीज़ें क्या कर रही है? पोल्यूशन फैला रही है, ठीक है। तो इसमें हमारे पास क्या है? फैक्ट्रियों से निकलने वाला जो स्मोक है, ठीक है, और पानी को गंदा करना, ठीक है, फैक्ट्रियों से निकलने वाला जितना भी गंदगी होती है वो सारा पानी में जा रहा है, ठीक है। तो वो जितनी भी गंदगी वो कहाँ जा रही है? पानी में जा रही है, ठीक है। इस वजह से क्या हो रहा है? पानी भी गंदा हो रहा है हमारे पास। समझ में आई बात? तो पोल्यूशन भी इंडेंजर की Human तरफ and आ its रहा है एनिमल्स के interference लिए। in the environment is the main cause of pollution. Human activities are causing pollution on the land, air, and water. Burning of fossil सो ह्यूमन की जो ह्यूमन की गलतियों से पोल्यूशन कहाँ कहाँ पर आ रहा है? एयर में पोल्यूशन आ रहा है, ज़मीन पर पोल्यूशन आ रहा है, लैंड पर, इसके अलावा वाटर में भी पोल्यूशन फैल रहा है, ठीक है। fuels, dumping of garbage on the ground, using chemicals in farming. सो एयर किस तरह से पोल्यूट हो रही है? एयर इस तरह से पोल्यूट हो रही है कि गाड़ियों से निकलने वाला धुआं, ठीक है, उसमें जलने वाला इंजन, जो भी पेट्रोल वगैरह जलते हैं उससे क्या होता है? धुआं निकलता है। वो धुआं कहाँ जा रहा है? एयर में जा रहा है, ठीक है, जिसकी वजह से क्या हो रहा है? एयर जो है वो गंदी हो रही है, ठीक है। और अगर एयर गंदी हो रही है तो क्या होगा? वहां पर पोल्यूशन ज्यादा हो जाएगा, ठीक है। इस तरह वाटर में किस तरह से पोल्यूशन फैल रही है? वाटर में इस तरह से फैल रही है कि जितना भी गार्बेज होता है ना आपके पास, जितना भी कचरा होता है, आप उसे कहाँ डंप करते हैं? आप उसे पानी में डंप कर रहे हैं, ठीक है। तो वो जिसकी वजह से क्या हो रहा है? पानी गंदा हो रहा है। पानी गंदा हो रहा है तो पानी में रहने वाले एनिमल्स के लिए वहां पर रहना मुश्किल हो रहा है, ठीक है। और लैंड पर किस तरह से आप पोल्यूशन फैला रहे हैं? लैंड पर अब जो खेत होते हैं, खेतों में स्प्रे किया जाता है, ठीक है, डिफरेंट तरह के केमिकल्स के स्प्रे किए जाते हैं। वो जो डिफरेंट तरह के केमिकल्स के स्प्रे होते हैं वो क्या कर रहे हैं? वो यही काम कर रहे हैं कि वो वहां पर पोल्यूशन फैला रहे हैं। Everything is leading to the pollution of air, water, and soil. And this pollution pollutes the natural habitats of animals. Pollution has an adverse effect on our environment from ये जो पोल्यूशन है, ठीक है, ये क्या कर रहे हैं? ये नेचुरल हैबिटेट को पोल्यूट कर रहे हैं, ठीक है। नेचुरल हैबिटेट जब पोल्यूट हो रही है तो क्या हो रहा है? एनिमल्स के लिए वहां पर रहना मुश्किल हो रहा है, और इसकी वजह से उनके जो इन्वायरमेंट है, जो नेचुरल हैबिटेट है उनका, वो डिस्टर्ब हो रहा है, ठीक है। तो ये क्या है? पोल्यूशन भी की वजह से भी एनिमल्स इंडेंजर हो रहे हैं। all sides. All animals, birds, plants, aquatic life, and humans suffer because of this pollution. पोल्यूशन की वजह से सिर्फ एनिमल्स खतरे में नहीं है। पोल्यूशन की वजह से जितने भी बर्ड्स हैं, जितने भी प्लांट्स हैं, ठीक है, पानी में रहने वाले जितने भी एनिमल्स हैं, एक्वेटिक लाइफ जितनी भी है, इसके अलावा ह्यूमंस भी पोल्यूशन से परेशान है, वो भी इसको फेस कर रही है, ठीक है। उनके लिए भी ये खतरनाक है। The biggest example is oil spill. An oil spill is a situation when liquid petroleum or any other oil is released into the environment, especially marine areas, that is, sea or ocean. इसमें जो सबसे मेन एग्जांपल हमारे पास आती है वो क्या है? ऑयल स्पिल है, ठीक है। ऑयल स्पिल क्या होते हैं? ऑयल स्पिल वो कंडीशन होती है जब पेट्रोल या कोई भी ऑयल जो है वो क्या होता है? इन्वायरमेंट में रिलीज हो जाता है, ठीक है। और रिलीज तो होता है, और स्पेशली कहाँ पर? मेरीन एरियाज में, यानी कि पानी वाली जगहों पर, जैसे आपके पास समंदर हो गए, दरिया हो गए। इसमें जब ओशन में पेट्रोल या कोई भी ऑयल स्पिल होता है, ठीक है, तो इससे क्या होता है? आपके पास वहाँ का जो हैबिटेट होता है, वहाँ पर रहने वाले जितने भी होते हैं लाइफ, वो सब क्या होती है? खतरे में आ जाती है। It can be due to the leakage from some carrier ships or some accident of marine vehicles. अब ये क्यों होता है?
ठीक है। ऑयल स्पिल इस वजह से होता है कि कोई भी मतलब जिस चीज में आप ऑयल को लेके जा रहे हैं उसमें लीकेज हो गई तो वो ऑयल क्या होगा, वहां से निकलना स्टार्ट हो जाएगा। या कोई शिप है पानी में तो वो एक्सीडेंट हो जाती है उस शिप पे, ठीक है, वो किसी पत्थर से टकरा गई, कुछ भी हो गया तो क्या होगा, वहां पर वो ऑयल निकलना स्टार्ट हो जाएगा पानी में, ठीक है। तो इस तरह से पानी में ऑयल फैल जाता है। It has a very adverse effect on the marine life, and this leads to the death of thousands of aquatic animals. सो इसका क्या होता है, इसके बहुत ज्यादा इफेक्ट पड़ते हैं मेरीन लाइफ पे, ठीक है, जिसकी वजह से क्या होता है, मेरीन एक्वेटिक एनिमल्स जितने होते हैं, पानी में रहने वाले एनिमल्स जितने भी होते हैं वो क्या हो जाते हैं, वो खत्म हो जाते हैं। Another important reason for the endangerment and extinction of species is overhunting. Hunting is the killing of animals for human resources. सो नेक्स्ट हमारे पास रीजन क्या है, नेक्स्ट एग्जांपल है ओवर हंटिंग, ठीक है, बहुत ज्यादा जानवरों का शिकार करना, ठीक है। सो इंसान क्या कर रहे हैं, ह्यूमंस जो है अपनी रिसोर्सेज के लिए एनिमल्स को हंट कर रहे हैं, ठीक है, उनको किल कर रहे हैं। There are different reasons for hunting. It can be food, like people overhunt fish for food to feed the ever-growing human population. सबसे पहले हमारे पास क्या बात आती है ओवर हंटिंग में कि इंसान ओवर हंटिंग क्यों कर रहे हैं, ठीक है, इंसान ओवर हंटिंग कर रहे हैं फूड के लिए, ठीक है, खाने के लिए। इसमें क्या होता है, ओवर हंटिंग में इंसान क्या कर रहा है, ह्यूमन जो है बहुत ज्यादा पानी से फिशेस को बहुत ज्यादा हंट करते हैं, ठीक है, ओवर हंट कर रहे हैं, बहुत ज्यादा उनका शिकार कर रहे हैं फिशेस का, ठीक है, जिसकी वजह से क्या हो रहा है, उनकी पॉपुलेशन तो कम हो रही है। अच्छा, ये क्यों कर रहे हैं फिशेस का इतना शिकार, ताकि जो ह्यूमन पॉपुलेशन ग्रो हो रही है, यानी कि आबादी बढ़ रही है, अब जैसे जैसे आबादी बढ़ेगी उनको खाना भी उनके लिए ज्यादा चाहिए होगा, तो ज्यादा खाना चाहिए तो वो ज्यादा फिश का शिकार कर रहे हैं, ठीक है। तो पहला रीजन हमारे पास ये है। Leather or fur. There is an increased demand for fur, leather, and meat, because of which many animals become endangered or extinct. इसके अलावा दूसरा रीजन क्या है हमारे पास, ह्यूमंस जो है वो एनिमल्स का शिकार करते हैं किस चीज के लिए, फर के लिए, ठीक है, उनकी बॉडी के ऊपर जो फर मौजूद होता है उसके लिए, इसके अलावा लेदर यानी उनकी चमड़ी, उनकी खाल के लिए, और इसके अलावा मीट के लिए भी वो उसको शिकार कर रहे हैं, ठीक है, जिसकी वजह से क्या है, बहुत सारे एनिमल्स जो है वो इन हैं, और बहुत सारे एनिमल्स जो है इसी वजह से एक्सटिंक्ट भी हो चुके हैं। Even sports. Animal hunting is still considered as a sport in some places. Whatever the reason may be, but hunting is a major and foremost threat to. ओके, नेक्स्ट रीजन हमारे पास क्या है, स्पोर्ट, ठीक है, बहुत सारी जगह ऐसे जहां पर शिकार को एक खेल समझा जाता है, ठीक है, लोग गेम खेलते हैं शिकार करने का। अब उनके गेम की वजह से क्या हो रहा है, एनिमल्स मर रहे हैं, ठीक है, और उनकी पॉपुलेशन कम हो रही है, ठीक है। तो कोई भी रीजन हो हंटिंग का, ठीक है, चाहे वो फूड के लिए हो, स्पोर्ट के लिए हो, हंटिंग क्या कर रही है, सबसे ज्यादा एनिमल्स को इफेक्ट कर रही है। To the declining population of many animal species. Now let's see some peculiar examples of human activities that are leading to habitat destruction and animal extinction. Giant panda. Giant panda's only natural habitat is China's mountain forests. Pandas prefer to live alone, that is, unlike other animals, they cannot live where human intervention is there. Panda like to live alone, and forest gives them enough space to eat. ठीक है बच्चों, तो हमने क्या पढ़ा, हमने ये रीजंस पढ़े, ठीक है, जिसमें हमने क्या डिस्कस करा, हमने डिस्कस करा कि कौन कौन से रीजंस है जिसकी वजह से एनिमल्स इन डेंजर हुए हैं, ठीक है। तो आपको ये समझ में आ गया होगा, ठीक है, और क्लियर आपको समझ में ये आ गया होगा, ठीक है। सो ये हमारे पास रीजंस हैं एनिमल्स के इन डेंजर होने का, ठीक है। तो हम फिर यहीं पर क्लास को एंड करते हैं। अगर आपको इसमें कोई क्वेश्चन हो तो आप मुझसे नेक्स्ट क्लास में पूछ सकते हैं, ठीक है। ओके, अल्लाह हाफिज।